are going to learn articles today. What are we going to learn? Articles. Articles. Yes, sir. Yes, sir. You must have studied that there are three articles in English. Article. How many articles are there in English? Yeah, there are three articles in English. What are they? A and the. A and D. D is the verb. A and D. D. These are the three words which are called articles in English grammar. In English grammar, they are called articles. A, an, and D. And D. Correct? See. Yes, sir. The question that comes to my mind when I am teaching you this lesson, this subject, this chapter, a question comes to my mind, and the question is that when teaching you previously, I taught you, and everybody teaches, that there are 8 parts of a speech in English. How many parts of speech are there? Eight parts of speech in English. What are they? Noun. Adjective. Verb. And then verb. Adverb. Preposition. Preposition. Conjunction. And then interjection. These are 8 parts of speech in English. Here we learned that 8 parts of speech means that the entire words of the English language are classified in 8 types. These are 8 classes of words. And all the words in English are classified into these 8 parts of speech. It means that every word in English has to be a member of any of these 8. Every word in English. And that there can be no word which is not in any of these classes. It is not possible that an English word is not a noun, not a pronoun, not adjective, not verb, not adverb, not preposition, not conjunction, not interjection. This is not possible. If there is a word in English, it has to be a noun. If it is not a noun, it will be a pronoun. If it is not a pronoun also, then it will be adjective. If it is not an adjective also, then it will be verb. If it is not a verb also, then it will be adverb. If it is not an adverb also, then it will be preposition. If it is not a preposition also, then it will be conjunction. If it is not a conjunction also, then it has to be an interjection. There can be no word in English which is from none of these parts of speech, from none of these classes. Every word has to be in at least one of these classes. समझ में आ गई? हर एक वर्ड जो इंग्लिश का होगा वो इन 8 क्लासेस में से किसी न किसी में जरूर होगा. नहीं समझा? तो इंग्लिश में बहुत नई चीज बताने जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताने जा रहे हैं. आपको कहीं ये सब चीज नहीं मिलेगी, इसलिए गौर से समझिए, ध्यान से पढ़िए. इंग्लिश में हमने पढ़ा है कि 8 ही पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं. देयर आर ओनली 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच. नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, प्रीपोजिशन, कंजंक्शन एंड इंटरजेक्शन. इट मींस दैट एवरी वर्ड इन इंग्लिश हैज टू बी इन एनी ऑफ दीज 8 क्लासेस.
इन एट पार्ट्स में से किसी न किसी में जरूर होगा। हर एक क्या बोलिए, हर एक वर्ड ना, समझ में आया? कोई भी वर्ड होगा तो इनमें से होगा। कोई एक वर्ड ऐसा नहीं हो सकता इंग्लिश में जो इन आठ में ना हो, इम्पॉसिबल है, हो ही नहीं सकता, क्योंकि आठ ही पार्ट्स में स्पीच है। और दुनिया की सब किताब में आपको नजर आ जाएगा, मिल जाएगा कि आठ ही पार्ट्स में स्पीच है। हमेशा से ये बात हम लोग पढ़ते आए। और क्यों आठ ही पार्ट्स में स्पीच है? क्योंकि वर्ड को आठ ही काम करना होता है सेंटेंस में। वर्ड कोई नवा काम सेंटेंस में नहीं करता है। जब वर्ड आठ ही काम करता है तो पार्ट्स ऑफ स्पीच भी बोलो आठ ही होंगे, इसीलिए एट पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश में। सिंस वर्ड डज वर्ड्स डू एट फंक्शंस इन सेंटेंसेस इन इंग्लिश, सो देयर कैन बी ओनली एट पार्ट्स ऑफ स्पीच, देयर कैन बी ओनली एट क्लासेस ऑफ वर्ड्स। And these eight classes are, of words are noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, and interjection. कोई भी वर्ड आप ले लो, उसको इन आठ में से होना कंपलसरी है। बोलो है या नहीं है? Yes, sir. ये रूल आपका तय हो गया, डिसाइड हो गया। उसके बाद जब आप ग्रामर की बुक पढ़ते हो या टीचर आपको पढ़ाते हैं तो टीचर ये कहते हैं कि ए एंड A, D, and D. ये जो तीन वर्ड्स है ये आर्टिकल है। पढ़ाया जाता है कि नहीं पढ़ाया जाता? Yes, sir. तो आपको ये क्वेश्चन पूछना चाहिए ना कि सर अभी आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच में पढ़ाया था कि वर्ड्स आठ ही टाइप्स के हो सकते हैं, उनमें जो नाम आठ था वो नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव वर्ब एडवर्ब प्रीपोजिशन कंजंक्शन इंटरजेक्शन तो था, उसमें आर्टिकल कहाँ था? तो ये जो है ए एन और डी वो भी तो उनमें से किसी में होना है ना। ये नवा आप कहां से लेके चले आए? ये क्वेश्चन होगा या नहीं होगा? यस होगा, क्योंकि हमने आपने किताब ने सबने ये आपको समझा दिया कि कोई भी वर्ड इंग्लिश का होगा, एनी इंग्लिश वर्ड हैज टू बी इन At least any one of these eight classes. कोई एक वर्ड ऐसा नहीं हो सकता जो इन आठ में से किसी में नहीं हो। ये impossible है, क्योंकि आठ ही function करना है words को, और आठ function में से कोई ना कोई function कर रहा होगा, उसी के एतबार से, उसी के हिसाब से आठ में से कोई एक part of speech में उसको रखा जाएगा। जैसे आप जानते हैं book कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच में आएगा? नाउन, नाउन हो जाएगा। शी कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच में आएगा? प्रोनाउन, प्रोनाउन हो जाएगा। गुड कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच में आएगा? एडजेक्टिव, एडजेक्टिव होगा। प्ले रन कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच होगा? वर्ब होगा। फास्ट कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच होगा? एडवर्ब। On, in, at कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच होगा? प्रीपोजिशन है ना। बट एंड ये सब क्या हो जाएगा? कंजंक्शन। अलास, ओ, वाओ, ये सब कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच हो जाएगा? इंटरजेक्शन। ये आपको हमने एट पार्ट ऑफ स्पीच बताया कि सारे वर्ड्स जो इंग्लिश के होंगे वो इनमें से किसी एक में होंगे। मगर जब आगे हम पढ़ा रहे हैं तो हम खुद आपको कह रहे हैं ना कि ए एन और डी जो है आर्टिकल है। क्या बताया? आर्टिकल है। ए एन डी आर्टिकल है। ये चीज को मानने के लायक नहीं है, ये कबूल करने के लायक नहीं है। इट इज नॉट एक्सेप्टेबल दैट ए एन डी कैन नॉट बी फ्रॉम दीज एट क्लासेस। ये हो ही नहीं सकता। ए एन और डी भी जो है इन आठ में से किसी एक क्लास में ही है। आर्टिकल एक अलग टाइप, एक अलग पार्ट ऑफ स्पीच नहीं है। हाँ ये है कि हम इसको आर्टिकल जानकर क्यों पढ़ते हैं, उसका रीजन अलग है। बट ए एन और डी भी जो है ये आठ में से एक पार्ट ऑफ स्पीच में ही है,
और वो पार्ट ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव. कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है बोलो? एडजेक्टिव है. एडजेक्टिव एडजेक्टिव. तो ए एंड और दी ओरिजिनली एडजेक्टिव है. क्या है ये? बोलो. एडजेक्टिव है. ए भी एडजेक्टिव है एंड भी एडजेक्टिव है और दी भी एडजेक्टिव है. और इसलिए एडजेक्टिव है कि एडजेक्टिव का डेफिनेशन आपने क्या पढ़ा था? The word which describes adds to the meaning of a noun or a pronoun. बोलो. Adds the word to which adds to the meaning of a noun or a pronoun. ऐसा word जो किसी noun के बारे में या pronoun के बारे में कुछ भी बता दे वो adjective होता है. Right? किसी noun या किसी pronoun के बारे में बता दे कि वो कैसा है, कितना है ना, वो सब क्या होता है? एडजेक्टिव. जैसे जैसे अगर आप कहिए बॉयज, क्या कहिए? बॉयज, लड़के. तो ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? ध्यान से सुनो. कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच? नो, बॉयज कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? नाउन है ना. बॉयज कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है? नाउन है. नाउन. अब उस बॉयज के बारे में कुछ बताना आप चाहते हो तो बॉयज से पहले लिख देते हो और आप लिखते हैं गुड बॉयज. क्या लिखते हैं? गुड गुड बॉयज. गुड बॉयज. गुड जो वर्ड है वो क्या कर रहा है? बता रहा है बॉयज के. बॉयज के बारे में बता रहा है. किसके बारे में बता रहा है? बॉयज के बारे में, यानी नाउन के बारे में बता रहा है. गुड के बॉयज अच्छा है, नाउन अच्छा है. तो नाउन के बारे में बताने वाला जो गुड है वो गुड एडजेक्टिव होगा. एडजेक्टिव है. नाउन के बारे में बता रहा है. समझ में आ रही बात? Yes, sir. चलो yes, अभी sir. आपने गुड लगाया था. गुड गुड. यू यूज गुड टू टेल अबाउट बॉयज. बट इफ यू यूज द वर्ड टू टेल अबाउट बॉयज, बॉयज के बारे में बताने के लिए आप एक दूसरा वर्ड लगाइए. टू बॉयज, थ्री बॉयज, फोर बॉयज. तो ये जो टू बॉयज, थ्री बॉयज, फोर बॉयज में टू है, थ्री है, फोर है, ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच होगा? एडजेक्टिव. ये यहाँ पर ये भी एडजेक्टिव होगा क्योंकि टू yes, जो है बता रहा है कि लड़के कितने हैं, लड़कों के बारे में बता रहा है, इसलिए यहाँ पर टू भी एडजेक्टिव है. थ्री बॉयज, थ्री एडजेक्टिव है. फोर बॉयज, फोर एडजेक्टिव है ना. समझना ही बात. तो टू थ्री फोर ना बता के अगर आपको बताना है एक बॉय, वन बॉय, तो आप क्या लिखेंगे? अ बॉय. क्या बोलेंगे? अ बॉय. अ बॉय. ये जो आ है ये बॉय के बारे में बता रहा है कि नहीं? यस सर. आ रहा है. एडजेक्टिव होगा या नहीं होगा? यस सर. यस, दैट इज व्हाई ए इज एन एडजेक्टिव. सिमिलरली इफ यू से टू अम्ब्रेलास, टू अम्ब्रेलास एडजेक्टिव. तो टू एडजेक्टिव हो गया. एंड अम्ब्रेला, तो एंड क्या होगा? एडजेक्टिव हो जाएगा. यू सॉ दैट ए एंड एन आर यूज्ड एज एडजेक्टिव. दे आर एडजेक्टिव एक्चुअली. और अगर आप कहिए द अम्ब्रेला, वो वाला अम्ब्रेला, तो किसी नाउन के बारे में आपने उसको डेफिनेट करने के लिए दी लगाया, तो दी से उसको खास किया, खास नाउन है ये बता दिया, तो नाउन के बारे में वो बता रहा है दी. तो दी क्या हो जाएगा? दी भी एडजेक्टिव हो जाएगा. द बॉय, द बॉय और द बॉयज. हियर द जो है वो एडजेक्टिव हो जाएगा. तो वी कम टू कंक्लूड that A, N and B are adjectives initially. What are they? They are adjectives. Hello? They are adjectives. बहुत important point पे आप पहुंच गए अभी. इस जगह पे बहुत गौर से समझना है आप. You have to be very attentive on us. B
be very attentive. I am going to tell you a very important point now. बहुत जबरदस्त पॉइंट बता रहे हैं, अभी गौर से सुनना. ए एडजेक्टिव हो गया, एन एडजेक्टिव है, बी एडजेक्टिव है, गुड एडजेक्टिव है, बैड एडजेक्टिव है, लॉन्ग एडजेक्टिव है, शॉर्ट एडजेक्टिव है, टू एडजेक्टिव है, थ्री एडजेक्टिव है, स्मॉल एडजेक्टिव है, राउंड एडजेक्टिव है, ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है, अगली एडजेक्टिव है, ग्रीन एडजेक्टिव में भी यूज होगा, रेड भी एडजेक्टिव में यूज होगा. तो जो नाउन है वो बहुत सारे एडजेक्टिव्स में भी यूज हो जाते हैं, एडजेक्टिव भी हो जाते हैं. मालूम ये हुआ कि देयर आर मेनी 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 एडजेक्टिव्स इन इंग्लिश. एडजेक्टिव है बहुत सारे एडजेक्टिव है, हजारों लाखों एडजेक्टिव है इंग्लिश में. समझ में आई बात, कितने एडजेक्टिव है? यस सर, बहुत सारे एडजेक्टिव. यंग भी एडजेक्टिव, ओल्ड भी एडजेक्टिव, बैड भी एडजेक्टिव, गुड भी एडजेक्टिव, शॉर्ट भी एडजेक्टिव, टॉल भी एडजेक्टिव, स्मार्ट भी एडजेक्टिव, बहुत सारे एडजेक्टिव होते हैं इंग्लिश में. होते हैं ना? यस सर. होते हैं ना? मगर, यस सर, मगर मगर मगर. पर ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको गौर से समझना. लाखों एडजेक्टिव हो सकते हैं, मगर कोई भी एडजेक्टिव ए एन और बी के जैसा नहीं हो सकता. ए एन और बी के जैसा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता. अब ए एन और बी में वो क्या खास बात है कि जो ए एन और बी में है और इसमें नहीं है? तो बहुत इंपॉर्टेंट बात ये बताई जा रही थी के एडजेक्टिव्स तो बहुत सारे हैं, थाउजेंड्स एंड लैक्स ऑफ एडजेक्टिव्स आर देयर, बट नो एडजेक्टिव कैन इक्वल ए एन एंड डी. ए एन और डी के जैसा कोई एडजेक्टिव नहीं है. तो अब ए एन और डी में क्या खास बात है वो समझिए. वो खास बात ये है कि ए एन और डी ऐसे एडजेक्टिव्स हैं जिनके बगैर कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज ही नहीं हो सकता. कौन नहीं यूज हो सकता? सिंगुलर काउंटेबल नाउन. क्या बोला हमने? सिंगुलर काउंटेबल नाउन. क्या बोला? सिंगुलर काउंटेबल नाउन. अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन. अ सिंगुलर countable noun. You have to keep in your mind, a singular countable noun cannot be used. What is happening? Cannot be used without an article. A and B. Without an article. What are they? A. A and B. And B. Or B. B. A and or B. B. They cannot be used without an article. A singular countable noun cannot be used without an article. अच्छा, ए एन और डी के बगैर कौन नहीं यूज हो सकता? सिंगुलर काउंटेबल नाउन. काउंटेबल नाउन ऐसा काउंटेबल नाउन, गिना जाने वाला नाउन जो सिंगुलर हो, उसको जब भी यूज करेंगे तो ए लगाएंगे या एन या डी. बगैर इनके अगर आपने यूज कर लिया तो दैट यूज इज रॉन्ग, गलत है. अच्छा, अब हम लोग समझते हैं कि countable noun क्या होता है. countable noun वो होता है जिसको आप 1-2 बोल सकते हैं. क्या बोल सकते हैं? 1-2 और जिसके साथ आप 1-2 नहीं बोल सकते वो countable noun नहीं है. uncountable है वो. countable noun नहीं है. नहीं है. जैसे देखो, boy countable है या नहीं है? सर है. क्यों है? क्योंकि वन बॉय टू बॉयज बोल सकते हैं. बोलिए. वन बॉय एंड टू बॉयज बोल सकते हैं.
टू बॉयज आप बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, इसलिए ये जो है क्या हो गया, काउंटेबल है, काउंटेबल नाउन है, ठीक है। अच्छा यस सर। अच्छा बिस्किट काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है? यस सर काउंटेबल है। क्यों काउंटेबल है? वन बिस्किट टू बिस्किट बोल सकते हैं, वन बिस्किट टू बिस्किट बोल सकते हैं, एंड काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? काउंटेबल है। क्यों काउंटेबल? क्यों सर? क्योंकि वन हैंड टू हैंड, वन हैंड टू हैंड्स, बस यही रूल है, यही याद रखना, इससे आगे कुछ नहीं जाना है। तो वन हैंड टू हैंड्स बोल सकते हैं तो वो काउंटेबल। यस सर। और सुनिए भी अच्छे से समझिए। यस राइट। कंट्री, कंट्री काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है? काउंटेबल है, काउंटेबल है। वन कंट्री टू कंट्री बोल सकते हैं, टू कंट्री बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, काउंटेबल है। यही तो काउंटिंग है, वन टू काउंटिंग है। और जब वन टू किसी के साथ लगा दिया तो वो काउंटेबल है, तब तो वन टू लग रहा है। बस समझ में आई? चलो यस सर। अच्छा ये बताओ वाटर काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है? अनकाउंटेबल है, क्योंकि हम वन वाटर टू वाटर नहीं बोल सकते। टू वाटर्स नहीं बोल सकते, बोल सकते हैं क्या? नो सर। इसलिए ये वाटर अनकाउंटेबल है। अनकाउंटेबल वाटर है, इसका प्लूरल नहीं होगा। जो चीज काउंटेबल होती है उसका प्लूरल होता है, और जो काउंटेबल नहीं होती है उसका प्लूरल नहीं होता। नहीं होता। जैसे बॉय काउंटेबल है, वन बॉय, टू बॉयज, ये बॉयज जो हुआ ये प्लूरल हो गया, वन बॉय प्लूरल, बॉयज, टू बॉयज, समझ में आ गया? मगर वन वाटर बोल सकते हैं क्या? नो सर। नहीं बोल सकते तो टू वाटर्स बोलने की जरूरत पड़ेगी क्या? नो सर। नहीं पड़ेगी तो फिर वाटर का प्लूरल नहीं होगा, वाटर वाटर ही रहेगा हमेशा, इसका प्लूरल नहीं होगा, नहीं होगा। अच्छा ये बताओ बुक काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? काउंटेबल है, वन बुक, और जब वन से ज्यादा बोलेंगे तो टू बुक का प्लूरल कर देंगे, टू बुक्स, टू बुक्स हो जाएगा ना, वन बुक, टू बुक्स, वन बुक, टू बुक्स। स्कूल काउंटेबल है या काउंटेबल है? काउंटेबल है, काउंटेबल, काउंटेबल है। तो वन स्कूल, टू टू स्कूल्स, एस लगा देंगे, टू स्कूल्स, प्लूरल कर देंगे, वन स्कूल, टू स्कूल्स, टू स्कूल्स, प्लूरल हो जाएगा, करेक्ट? समझ में आ गई बात? मगर ऑयल, ऑयल, ऑयल जो आप सर में लगाते हैं, ऑयल अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल है। Why is it uncountable? क्यों uncountable है? One से बोल कर सकते हो, कोई गिन नहीं सकता, नहीं बोलो। जो हमने समझाया बस वही डेफिनेशन दीजिए। क्या डेफिनेशन दिया? Oil के साथ one oil, two oils नहीं बोला जा सकता। बोला जा सकता है? No sir। बस यही जवाब चाहिए। इसलिए ये uncountable है, right? Yes sir। अच्छा ये बताओ। फिंगर काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है? यस सर फिंगर बोल सकते हैं, ये जवाब चाहिए हमको। क्या चाहिए? क्योंकि सर फिंगर को वन फिंगर, टू फिंगर बोल सकते हैं, इसलिए ये काउंटेबल है। समझ में आई बात? यस सर। गिना जा सकता है, नहीं गिना जा सकता, ये जवाब हमको नहीं चाहिए। I just want to know, इसके साथ वन टू लगेगा या नहीं लगेगा? वन टू लग जाएगा तो काउंटेबल है, नहीं लगेगा तो काउंटेबल नहीं, राइट? अब बताओ। यस सर। हाँ ये बताओ, डोर, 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 इज इट काउंटेबल है? काउंटेबल है, काउंटेबल है। क्यों काउंटेबल है? हम उसको वन डोर, वन डोर, टू डोर बोल सकते हैं। अच्छा क्लास, क्लास काउंटेबल है, अनकाउंटेबल है? काउंटेबल है। हाँ क्यों? वन क्लास, टू क्लासेस बोल सकते हैं। वन क्लास, टू क्लासेस, टू क्लासेस। स्टार काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है? अनकाउंटेबल है। ठीक से बोलना, स्टार काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? काउंटेबल।
कौन टेबल है वन स्टार बोल सकते हैं टू स्टार बोल सकते हैं ना वन स्टार टू स्टार थ्री स्टार फाइव स्टार सिक्स स्टार बोल सकते हैं तो कौन टेबल है ग्रामर में स्टार क्या है बोलो कौन टेबल है जिस चीज के साथ आप वन या टू लगा देते हैं वो कौन टेबल है और जो कौन टेबल नहीं होता उसका प्लूरल नहीं प्लूरल भी नहीं, नहीं होता स्टार का प्लूरल होता है कि नहीं होता है यस सर होता है तो जब प्लूरल होता है तो अनकाउंटेबल कैसे हो जाएगा सर काउंटेबल होगा इसीलिए हम आपको इस तरीके से समझा रहे हैं क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन ये होता है कि स्टार्स अनकाउंटेबल है अनकाउंटेबल का ग्रामर में ये मतलब नहीं होता कि पूरी आसमान में कितना स्टार है अगर सबको गिन लेंगे तब काउंटेबल नहीं अगर ये तरीका हो तो फिर दुनिया की कोई चीज काउंटेबल नहीं है दुनिया में पेन कितना है नहीं मालूम है आपको नहीं मालूम सर तो ये काउंटेबल है पेन नो सर अनकाउंटेबल पेन तो काउंटेबल है ग्रामर में नहीं है काउंटेबल काउंट करते हैं ना वन पेन टू पेन तो काउंटेबल है काउंटिंग के लायक वाली चीज है वो चीज जो काउंटिंग के लायक हो और वो चीज जो काउंटिंग के काबिल ही नहीं हो उसको आप चाह के भी नहीं गिन सकते वो गिनी ही नहीं जाती वो नापी जाती है या तौली जाती है इट इज ईदर वेड और मेजर्ड देन दैट इज कॉल्ड अनकाउंट जैसे अगर वाटर ले लो तो वाटर को आप गिन सकते हैं क्या गिना नहीं जा सकता इसलिए वो अनकाउंटेबल है मगर स्टार को तो गिनते हैं अगर एक जगह पर आपको हम कहें कि फाइव स्टार्स बनाओ क्या करो फाइव स्टार्स बनाओ तो आप फाइव स्टार्स बनाएंगे ना गिन के गिन के बनाएंगे ना आपको हम कहें पांच पानी बनाओ तो बना सकते हैं आप नो सर नो सर पानी कैसे गिन के बनाएंगे बना सकते हैं पांच आटा बनाओ तो पांच आटा फ्लोर नहीं बना सकते ये अनकाउंटेबल हो गया जो आप गिनती करके नहीं बना सकते वो अनकाउंटेबल होगा और जिसको गिनती करके गिन सकते हैं देख सकते हैं गिन सकते हैं वो काउंटेबल है काउंटेबल है ना तीन एयर लेके आओ तीन अनकाउंटेबल है थ्री एयर कहाँ से लाइएगा सकते नो सर नहीं ना मगर चलो हमको तीन स्टार दिखाओ तो प्लीज शो मी थ्री स्टार्स आप दिखा सकते हैं ना यस यस आसमान में दिखा दीजिएगा वन स्टार टू स्टार्स थ्री स्टार्स दिखा देंगे ना तो काउंटेबल है मगर आपको हम कहें कि वो थ्री एयर दिखा दो तो दिखाएंगे ये वन एयर अनकाउंटेबल है हो जाएगा क्या नहीं होगा नो एयर अनकाउंटेबल हो गया राइट सो दैट व्हिच कैन बी काउंटेड मीन जिसके साथ वन टू लग जाए वन टू काउंटिंग है वन क्या है काउंटिंग है टू क्या है काउंटिंग काउंटिंग है जिस वर्ड के साथ भी आप वन बोल दीजिए वो काउंटेबल है जिस टोन के साथ आप टू बोल सकते हैं वो काउंटेबल है राइट समझ में आया अभी तक हमने इतना ही समझाया आपको अभी ये आपने समझा कि कोई भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन होगा जैसे काउंटेबल नाउन बॉय भी है और बॉयज भी है बॉय भी है और बॉयज भी है जब बॉय काउंटेबल है तो बॉयज भी काउंटेबल है मगर दोनों में फर्क ये है कि बॉय सिंगुलर है और बॉयज प्लूरल है जो भी बॉय यानी सिंगुलर काउंटेबल नाउन होगा जैसे बॉय है उसके साथ हमेशा आर्टिकल लगेगा या तो आप इसके साथ ए लगाइए या डी लगाइए क्या लगाइए ए या डी अगर बॉय के साथ ए या डी नहीं लगाया और सेंटेंस में लिख दिया तो वो सेंटेंस गलत है रॉन्ग है समझ गए आप नहीं कह सकते ही इज बॉय He is boy, boy. नहीं boy. कहा जा सकता आप जब कहेंगे तो क्या कहेंगे He is a boy. A boy. boy. He is a boy. boy. A boy.
इसका मतलब ये है कि आर्टिकल का मतलब होता है चीज, सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ लगने वाली एक जरूरी चीज है ए एन एन डी, इसीलिए इनका नाम आर्टिकल दे दिया। समझ में आया? बगैर बिना ए एन और डी के सिंगुलर काउंटेबल नाउन आ ही नहीं सकता सेंटेंस में, वो बाहर हो जाएगा, बोलेगा हम नहीं जाएंगे सेंटेंस में, ए लाओ या एन लाओ या डी लाओ तभी हम आएंगे वरना नहीं आएंगे। जैसे देखो हमको लिखना है दिस इज, यह अम्ब्रेला है, यह क्या लिखना है, यह अम्ब्रेला है, यह अम्ब्रेला है, यह आपको लिखना है इंग्लिश में, तो आप लिखते हैं दिस इज, उसके बाद अम्ब्रेला लगा दिया, क्या लगा दिया, अम्ब्रेला, क्या लिखना है आपको, यह अम्ब्रेला है, और आपने इसके लिए क्या लिख दिया, दिस इज अम्ब्रेला, क्या लिख दिया, दिस इज अम्ब्रेला, हाँ यह अम्ब्रेला है के लिए आपने लिख दिया दिस इज अम्ब्रेला, दिस इज अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। अब जो आपने ये लिखा दिस इज अम्ब्रेला, गौर से यहां देखो, ये जो अम्ब्रेला है आपका सेंटेंस छोड़ के भाग नहीं रहेगा, बोलेगा आई कैंट स्टे हियर, मैं यहाँ नहीं रह सकता, यस सर, दिस इज अम्ब्रेला, आप जैसे ही बोलेंगे ना वो कहेगा आई कैंट स्टे हियर, मैं यहाँ नहीं रह सकता, जो उससे पूछा जाएगा भाई क्यों नहीं रहोगे, वो कहेगा कि आई एम ए सिंगुलर काउंटेबल नाउन, आई एम ए सिंगुलर काउंटेबल नाउन, मैं सिंगुलर हूँ, काउंटेबल नाउन में सिंगुलर हूँ, I cannot live without an or the. मैं an या the के बगैर नहीं रह सकता, या तो मेरे साथ an लगाओ या मेरे साथ the लगाओ तभी मैं रह सकता, वरना मैं नहीं रह सकता। तो यहाँ पर an या the लगाना कंपलसरी हुआ ना, हुआ या नहीं हुआ, एन लगाना कंपलसरी हो गया, आपने एन लगा दिया। उसी तरह एक और एग्जांपल देख लीजिए, अगर आपने कहना है, आपको कहना है यू आर, यू क्या कहना है, यू आर तुम डॉक्टर हो, क्या कहना है, तुम डॉक्टर हो, डॉक्टर हो, हिंदी में तो सिर्फ डॉक्टर बोला है, तुम डॉक्टर हो, इसके लिए अगर आपने लगाया यू आर डॉक्टर, यू आर डॉक्टर, तो अब ये जो वर्ड डॉक्टर है आपके सेंटेंस के सारी दीवार को तोड़ देगा और तोड़ के भाग जाएगा, बोलेगा आई कैन नॉट लिव हियर, मैं यहाँ नहीं रह सकता, ये जो वर्ड डॉक्टर है वहां से भाग जाएगा, आपका सेंटेंस नहीं बनने देगा और कहेगा ये हमको गलत जगह पे लाके फिट कर दिया है, बात समझ में आ गई, तो आप उससे पूछेंगे ए भाई वर्ड है, वर्ड डॉक्टर तुम यहाँ पे क्यों नहीं रहोगे, तो वही जवाब देगा आई एम अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन, क्या बोलेगा आई एम अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन, आई कैन नॉट बी यूज्ड विदाउट ए और डी, विदाउट ए और डी, या तो ए लगाइए या डी लगाइए तो हम यहाँ पे रहेंगे वरना हम यहाँ पर नहीं रहेंगे, नहीं रहेंगे, इसलिए आपने क्या लगा दिया ए लगा दिया, यू आर अ डॉक्टर, अ डॉक्टर, क्या बन गया ये यू आर अ डॉक्टर, अब बोलेगा ठीक है अब मैं रह सकता हूँ, अब ये सेंटेंस सही हो जाए, अंडरस्टैंड, तो कोई भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन जो होगा वो बगैर आर्टिकल के यूज नहीं हो सकता, नहीं होगा, सिंगुलर काउंटेबल नाउन विदाउट आर्टिकल, विदाउट ए एन और डी, अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन कैन नॉट बी यूज इन अ सेंटेंस, ठीक है, हो ही नहीं सकता इस्तेमाल, इसलिए इनको अलग से पढ़ा जाता है सारे एडजेक्टिव्स में, क्योंकि ये दूसरे एडजेक्टिव्स के जैसे नहीं है, जैसे गुड है, क्या गुड के साथ ये शर्त है कि हर सिंगुलर काउंटेबल नाउन में गुड लगेगा, नो सर, बैड के साथ ये शर्त है
बोलो नो सर यंग के साथ शर्त है ओल्ड के साथ शर्त है किसी भी दूसरे एडजेक्टिव के साथ ऐसी कोई शर्त नहीं है कि हर सिंगुलर पॉसिबल नाउन में उसको लगना है बोलो है ऐसी शर्त नो सर नहीं है सिर्फ किनके साथ ये शर्त है ए और बी तो ये एडजेक्टिव्स होते हुए भी अलग टाइप के एडजेक्टिव्स हुए या नहीं हुए यस सर इसीलिए इनको अलग से आर्टिकल्स के नाम से पढ़ते हैं इसीलिए इनको अलग से आर्टिकल के नाम से पढ़ते हैं नाम से पढ़ते हैं वरना काम के हिसाब से ही एडजेक्टिव है सेंटेंस में जो इनका काम है उसके हिसाब से ये क्या है एडजेक्टिव है इनको अलग आर्टिकल्स के तौर पर इसलिए पढ़ते हैं कि ये दूसरे सारे एडजेक्टिव से डिफरेंट है और यही तीन ऐसे एडजेक्टिव हैं जिनका इस्तेमाल नाउन के साथ कंपलसरी है होता समझ गई बात कितना समझ में आ गया अब टुमारो इंशाल्लाह ताला टुमारो आई एम गोइंग टू टीच यू विच आर द प्लेसेस यू विल यूज ए एंड विच आर द प्लेसेस यू विल यूज एंड एंड वेयर यू कैन यूज दी ए का इस्तेमाल कहाँ होगा एंड का यूज कहाँ होगा एंड दी का यूज कहाँ होगा इंशाल्लाह ताला वो भी बहुत शॉर्ट तरीके से एकदम आसान तरीके से इजिएस्ट मेथड में आपको हम समझाएंगे और दो मिनट में आप उस पर इंशाल्लाह मास्टर हो जाएंगे ए एंड और डी यूज में करेक्ट समझ में आ गई yes, जैसे यहाँ देख रही हो कि दिस इज एन अम्ब्रेला पहले वाले सेंटेंस में एन हुआ है एंड यू आर अ डॉक्टर इसमें एन नहीं आया ए का यूज हुआ है यू आर अ डॉक्टर क्योंकि अम्ब्रेला में यू था फर्स्ट लेटर आपने से अभी क्यों नहीं बताया क्यों आई विल टेल यू टुमारो राइट है ना हाँ अम्ब्रेला में यू है नहीं देखना है और अगर किसी ने समझाया कि अम्ब्रेला का यू देखो तो उसने गलत समझाया नो सर वॉवेल साइन का है इसीलिए नहीं नहीं उसने गलत समझाया सब गलत समझाया वॉवेल साइन हम आपको एक नए तरीके से इंशाल्लाह कल हम बताएंगे जिससे आपको कंफ्यूजन कभी नहीं होगा इंशाल्लाह आई विल टेल यू वेट फॉर अंटिल टुमारो बी पेशेंट अभी ये समझा कि एन अम्ब्रेला में लगा है डॉक्टर में ए लगा है ऐसा क्यों हुआ और कहां पर डी का यूज होगा इंशाल्लाह ताला टुमारो वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट्स ऑल फॉर टुडे थैंक यू वेरी मच अल्लाह हाफिज़ सर अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम